أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها. محترم حاضرین، میں نے ابھی آپ کے سامنے سورہ النساء کی آیت نمبر 19، آیت نمبر 19 کا ایک حصہ پڑھا ہے. اس آیت کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے شادی بیاہ کے سلسلے میں کچھ مسائل کا ذکر کیا ہے، اور یہ آیت اس کے بعد بھی دو تین اور آیتیں ہیں ہمارے ساتھ انشاءاللہ. ان تمام آیتوں کا تعلق نکاح، رشتے ناطے یہ جو ہیں ان تمام سے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ شریعت اسلامیہ جس طرح سے جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے کچھ احکام دیا ہے، ٹھیک اسی طرح رشتے ناطے کی حفاظت ہو شادی بیاہ کے وقت، اس کی بھی بڑی تاکید کی ہے. کہیں غلطی سے ایسا نہ ہو جائے کہ جس سے نکاح نہیں کرنا چاہیے تھا اس سے نکاح ہو گیا. کہیں ایسا نہ ہو جائے، ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی تھے، کسی عورت نے ان کو آ کر کہا کہ میں نے تمہیں اور تمہاری بیوی کو دودھ پلائی ہے، یعنی کہ میں تم دونوں کی رضائی ماں ہوں. وہ صحابی دور تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تھے. وہ سفر کر کے آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنے لگے، اللہ کے رسول، فلاں عورت یہ بات کہہ رہی ہے کہ اس نے مجھے اور میری بیوی کو دودھ پلائی ہے، یعنی کہ رضائی ماں ہے، وہ دعویٰ کر رہی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیف وقد قیل، اور کوئی بات نہیں ہے، جب انہوں نے کہہ دیا ہے، جب یہ بات کہہ دی گئی ہے، یہ ثابت ہو گیا کہ اس نے تم دونوں کو دودھ پلائی ہے، تب تم دونوں کا رشتہ الگ ہو جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو الگ کر دیا. یہ غلطی سے ہوئی تھی. بہرحال آج کے درس میں انشاءاللہ ہم کچھ ایسے مسائل کو سمجھیں گے جن کا تعلق شادی بیاہ سے ہیں. تو آئیے، یہ جو آیت نمبر 19 ہے سورہ النساء کی، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ زمانے جاہلیت میں لوگ عورتوں پر بہت طریقے سے ظلم کیا کرتے تھے شادی بیاہ کے نام سے. اس ظلم کو اللہ رب العالمین نے ختم کیا، کہا کہ اے ایمان والو، لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا، زبردستی تم عورتوں کے وارث نہ بن جاؤ، عورتوں کو اپنے وراثت میں نہ لے لو. اس کا مطلب کیا ہے؟ امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک حدیث نقل کی ہے اپنی کتاب کے اندر، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت مروی ہے، کہتے ہیں کہ زمانے جاہلیت میں جب کوئی آدمی مر جاتا تو اس کے ورثہ اس کے بیوی کے زیادہ حقدار سمجھے جاتے تھے. یعنی جس طرح سے مال بانٹے جاتے ہیں تو ٹھیک اسی طرح سے بیوی کے حقدار رشتہ دار ہی سمجھتے تھے وہ لوگ. کبھی کبھار ایسا ہوتا تھا کہ جو آدمی مر گیا ہے اس کا بھائی اس سے نکاح کیا کرتا تھا، تو کبھی ایسا ہوتا تھا کہ وہ لوگ دوسرے مرد کے ساتھ شادی بیاہ نہیں دیتے تھے، نکاح نہیں کرواتے تھے اور زبردستی روک کر رکھتے تھے، یہ ظلم ہوتا تھا. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تم ایسا نہیں کر سکتے. لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا. اس کے بعد ایک دوسرا ظلم یہ ہے کہ اگر شوہر بیوی کو پسند نہ کرتا تھا، ایک مسئلہ اس کے اندر یہ ہے
कि शोहर अगर बीवी को पसंद नहीं कर रहा है और वो यही चाह रहा है कि उसकी बीवी उससे चली जाए, खुला ले ले, और उस पर जुल्म ज्यादती करता था, जुल्म ज्यादती करता था इस बात से कि उसको पसंद नहीं है वो औरत, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि ऐसा तुम नहीं कर सकते। वला यहिल्लु लकुम अन तअदुलूहुन्न लितذهبوا ببعض ما آتيتموهن, जो कुछ तुमने दे दिया है यानी महर के तौर पर उसको फिर तुम दोबारा हासिल करना चाहते हो और ये चाहते हो कि तुम्हारी बीवी तुमसे चली जाए और जुल्म कर रहे हो, ये बात बिल्कुल गलत है। लेकिन हाँ, उसके बाद अल्लाह ताला ने यह फरमा दिया, इल्ला अन यतीन बिफाहिशतिन मुबीना, अगर औरत बदकारी का इर्तिकाब करे या तो फिर बद जबान हो, दो सूरतों में शोहर के लिए इजाजत है कि औरत को सजा के तौर पर, अदब सिखाने के तौर पर कुछ उस पर सख्ती कर सकता है, कुछ उस पर सख्ती कर सकता है। अगर औरत उस वक्त ये चाहे कि वो खुला लेकर चली जाए तो ऐसी सूरत में मर्द के लिए वो महर वापस लेना जायज़ है, जैसा कि इससे पहले भी हमने पढ़ा है कि किस किस वक्त महर को कितना ले सकते हैं। जी हाँ, तो अगर खुला ले रही है औरत तो ऐसी सूरत में महर लौटा देगी औरत। जी हाँ, ये तीसरा मसला था। अब आइए चौथा मसला इस आयत के अंदर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह फरमाया कि लोगों, तुम अपनी बीवियों से अच्छा बर्ताव करो, वाशिरुहुन्न बिल मारूफ, कि तुम अपनी औरतों से, अपनी बीवियों से अच्छा सलूक करो। इमाम सुयूती रहमतुल्लाह फरमाते हैं अपनी किताब है अलिकलील नामी, उस किताब में वो लिखते हैं कि बीवी के साथ अच्छा बर्ताव करना शोहर के ऊपर वाजिब है, शोहर पर लाजिम है कि उसका महर पूरा अदा करें, अखराजात को फराहम करें, और इसी तरह से अगर एक से ज़ायद औरतें हैं तो उनके दरमियान इंसाफ के साथ बारी तकसीम करें और अच्छी गुफ्तगू करें। इन्होंने इस आयत की तफसीर में कहा कि वाशिरुहुन्ना बिल मारूफ, तुम उनके साथ अच्छे तरीके से ज़िंदगी गुजर बसर करो, का मतलब उन्होंने फरमाया। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए नमूना है, हमारे लिए आइडियल है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों के साथ बेहतरीन अंदाज से रहा करते थे, हर दिन तमाम औरतों के साथ बैठते थे, गुफ्तगू करते थे, खाते पीते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस में आपके सामने रखता हूँ। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने अपनी किताब में फरमाया, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु इसके रावी हैं, कहा कि कोई मोमिन मर्द किसी मोमिना औरत को नफरत ना करे, नफरत ना करे, अगर उसको उसकी खसलत, कोई खसलत उसको बुरी लग रही है, मुमकिन है कि उसकी कोई दूसरी खसलत, कोई दूसरी आदत अच्छी लगे, हो सकता है उस औरत के अंदर कोई ऐसी सिफत है जिसकी वजह से मर्द नापसंद कर रहा है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके अंदर कोई ऐसी आदत, कोई ऐसी सिफत रख सकता है जिसकी वजह से वो उस मर्द के लिए खैर हो सकती है। बहरहाल इस्लाम ने ज़्यादा से ज़्यादा ताकीद ये दी है कि रिश्ते नाते, इज़्दिवाजी ज़िंदगी अच्छी तरह से चले और इसकी कोशिश करनी चाहिए। उसके बाद वाली आयत, आयत नंबर 20, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا, कि लोगो अगर तुम एक बीवी की जगह किसी और बीवी को लाना चाहते हो, यानी कि एक को तलाक देकर उसकी जगह किसी और को लाना चाहते हो, और तुमने क्या किया है, महर के तौर पर खजाना दे दिया है, उसके बावजूद तुम कुछ नहीं वापस ले सकते। ये आयत और ये मसला हमने इससे पहले भी मालूम किया है, अगर मर्द खुद से तलाक दे रहा है शोहर तो कोई हक नहीं है महर के अंदर, महर का मुकम्मल हक उस बीवी को होगा। तो ज़मानी जाहिलियत में ऐसा होता था कि लोग ज़बरदस्ती करते थे, ज़बरदस्ती करते थे, अगर औरत पसंद नहीं आ रही है मर्द को तो उसको तलाक देकर उसको जो महर दिया है उस महर को हासिल करने की कोशिश करता था और उसकी जगह किसी और औरत को लाता था। इस आयत के अंदर उलमा इकराम ने एक फ़ायदे की बात बतलाई है। अल्लाह ताला ने यहाँ फरमाया कि वाअतै तुम इहदाहुन्ना क़िन्तारन, अगर तुम औरत को महर में खजाना भी क्यों ना तुमने दे दिया है उसको वापस नहीं ले सकते अगर खुद तलाक दे रहे हो। इस बात से एक मसला इस्तिंबात किया
कि महर की मकदार बढ़ाकर भी देना जायज़ है। महर की कितनी मकदार होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा मकदार इसकी कोई तयीन नहीं है, आदमी जितना चाहे दे सकता है अपनी इस्तेआत के मुताबिक। लेकिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, कहा कि अच्छा महर वो महर है जो आसान हो, जो आसान हो। माशरे में आदमी ये रिवाज ना कर दे कि महर इतना ज़्यादा हो, इतना ज़्यादा हो कि दूसरे लोगों के लिए वो बोझ बन जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि आदमी की इस्तेआत के मुताबिक महर वो तय करे, अब यानी अपने दरमियान वो तय कर लें। उसके बाद आइए आया नंबर 22 के अंदर, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसी औरतों के सिलसिले में बतलाया है जिनसे मर्द हजरात का निकाह करना दुरुस्त नहीं है, हराम है। मुफस्सिरीन ने इन रिश्तों को तीन हिस्सों में तकसीम किया है, तीन हिस्सों में मुफस्सिरीन ने तकसीम किया है। कबल इसके कि मैं आपको वो तीन अकसाम बतलाऊं, सबसे पहले ये जो 22 नंबर आयत है 22, इसके अंदर अल्लाह ताला ने सबसे पहले ये फरमाया, वला तनकिहु मा नकहा आबाउकुम मिनन निसाई इल्ला मा कद सलफ, कि लोगो तुम ऐसी औरतों से निकाह ना करो जिनसे तुम्हारे बाप ने निकाह किया है, इल्ला मा कद सलफ, लेकिन हाँ जो बात पहले गुजर गई है यानी हराम करने से पहले वो अलग बात है, वो मुआफ है, मालूम हो जाने के बाद उसको अलग कर दो। ये होता था जमाने जाहिलियत में कि बाप की तलाक शुदा औरत जो है उससे बेटा शादी कर लेता था। इसी तरह से अगर बाप का इंतकाल हो गया तो उस औरत से शादी कर लेता था। जी हाँ, तो ये रिवाज चलता था, जबकि बहुत ही बहुत गलत बात है और इसको निकाहुल मक़्त भी कहा गया है। तो कहा अल्लाह ताला ने कि ऐसा नहीं करना चाहिए, वला तनकिहु मा नकहा आबाउकुम मिनन निसा, गरचे बाप ने उसको उस औरत को तलाक दे दिया है, ये माँ की एक इज्जत है, जो माँ का रिश्ता है उसका जो एहतराम है, उसकी ताज़ीम और जो है एहतराम है उसको बरकरार शरीयत इस्लामिया ने रखा है। उसके बाद आइए हजरात, जैसा कि मैंने आपके सामने कहा, जी हाँ, इस आयत के आखिर में अल्लाह ताला ने एक और बात बतलाई है, अगर किसी आदमी ने ऐसा किया वारिद के जो निकाह में थी जो औरत उससे फिर निकाह कर रहा है, बाद में कहा कि वो कितना बड़ा जुर्म है, इन्नहु कान फाहिशतन व मक्तन व सा सबीला, तीन तीन जुर्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया। ऐसा करना क्या है, फहश बात है, बहुत ही घटिया काम है। और कहा वह मक्ता, अल्लाह रब्बुल आलमीन को गुस्सा दिलाने वाला काम। तीसरी बात यह है वसा असबीला, ये बहुत ही बुरा रास्ता है। ये तीन तीन शनाअत और कबाहत की बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाई, कहा हादिह सिफात अस्सलास तदुल्लु अला अन्नहु मिन अशद्दिल मुहर्रमात व अक्बहिहा, ये जो तीन सिफात हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बतलाई, इससे पता चलता है जितने भी ये हराम शुदा रिश्ते हैं इनमें सबसे ज्यादा हराम, सख्त हराम ये बात है। वक़्त कानत जाहिलिया तुसम्मीहि निकाहुल मक्त, जैसा कि मैंने अभी कहा कि जमाने जाहिलियत में लोग इसको निकाहुल मक्त कहा करते थे, ये बिल्कुल हराम है। अब आइए हराम रिश्ते क्या हैं, तीन तकसीम की उलमा इकराम ने। सबसे पहली तकसीम ये है नसबी रिश्ते, खूनी रिश्ते जिसको कहा जाता है। दूसरा ये है रिजाई, रिजाई रिश्ता यानी दूध पिलाने की वजह से औरत किसी बच्चे को दूध पिलाती है तो वो बच्चा उस औरत का जो है बेटा की तरह हो जाता है और उस बच्चे की के लिए वो औरत माँ की तरह बन जाती है, तो रिजाई रिश्ता। तीसरा रिश्ता ये है ससुराली रिश्ता, जब आदमी शादी ब्याह करता है तो उसकी वजह से भी ससुराली खानदान में कुछ औरतें ऐसी होती हैं जिनसे निकाह करना हराम हो जाता है। अब आइए हम समझते हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम, कि लोगों तुम पर तुम्हारी माएँ हराम हैं, तुम्हारी माएँ हराम हैं का मतलब क्या है, हुर्रिम निकाह, तुम्हारी माओ का निकाह करना तुम्हारे लिए हराम है। सबसे पहले अल्लाह ताला ने कहा माओ के सिलसिले में, सात रिश्ते हैं जो नसबी रिश्ते हैं, खूनी रिश्ते हैं, सात हैं। उम्महात माँ, जी हाँ, सिर्फ अपनी माँ या कोई और भी हैं, उलेमा इकराम ने फरमाया उम्मुल माँ की माँ भी यानी कि नानी, इसी तरह उम्मुल अब यानी कि दादी,
ये भी माओ के अंदर माओ के कैटेगरी में आती हैं, ये तमाम के तमाम हराम हैं। उसके बाद दूसरे नंबर में कहा अल्लाह ताला ने बनातुकुम, तुम्हारी बेटियां, चाहे सगी बेटी हो या बेटियों की बेटियां, बनातुल बनात बेटियों की बेटियां, और बनातुल बनीन इसी तरह बेटों की बेटियां, और फिर जो पोतियां हैं, जी हाँ नवासियां हैं, ये तमाम के तमाम जितने नीचे जाएंगे ये तमाम के तमाम हराम है, सब बेटी की कैटेगरी में आती हैं। ये दूसरा रिश्ता था। तीसरा रिश्ता अल्लाह ताला ने फरमाया ख़वातुकुम, तुम्हारी बहनें, तुम्हारी बहनें। ये बहनें तीन तरह की होती हैं, एक तो सगी बहन, दूसरा ये है अख़वात मिनल उम, माँ की तरफ से बहन, यानी कि माँ का निकाह किसी और मर्द से हुआ था तलाक होने के बाद, पहले कोई यानी बहनें थीं, उसके बाद वो बहनें आ गईं और ये रिश्ता बन गया, तो माँ की तरफ से। अख़वात मिनल अब, बाप की तरफ से बहनें, बाप ने किसी और औरत से निकाह किया था, तलाक हो गया, तो बाप के पास ऑलरेडी कुछ बेटियां थीं, तो जो ये जो लड़का है इसके लिए वो उसकी बहनें हो गई। तो तीन तरह की बहनें हुई, एक तो सगी बहनें और माँ की तरफ से बहनें, बाप की तरफ से बहनें, ये तमाम के तमाम हराम हैं। चौथा रिश्ता कहा अम्मात, फूफियां, अम्मात फूफियां, फूफियां कौन है, यानी कि बाप की बहनें, जी हाँ बाप की बहनें, और इसके साथ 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 जो है दादा नाना की भी जो तीन किस्म की बहनें हैं, दादा की जो तीन किस्म की बहनें हैं, दादा की सगी बहन, दादा की जो बाप की तरफ से बहनें हैं, माँ की तरफ से बहनें, इसी तरह से नाना की सगी बहनें और नाना की वो बहनें जो माँ की तरफ से हैं, नाना की वो बहनें जो बाप की तरफ से हैं, जी हाँ ये तमाम के तमाम अम्मात फूफियों के दर्जे में आ जाती हैं, इनसे निकाह करना हराम है। चौथा रिश्ता है खालात, खालाओं के साथ निकाह करना, यानी कि माँ की बहनें, जी हाँ इसके अंदर भी वही बात आती है, औरतों की कैटेगरी में खाला, खाला की कैटेगरी में कौन कौन आती है, कहा कि नानी की तीन तरह की बहनें, नानी की सगी बहनें, नानी की वो बहनें जो माँ की तरफ से हैं, नानी की वो बहनें जो बाप की तरफ से हैं, इसी तरह दादी की सगी बहनें, दादी की वो बहनें जो बाप की तरफ से हैं, दादी की वो बहनें जो माँ की तरफ से हैं, ये तमाम के तमाम खाला के दर्जे में आ जाती हैं, तो इनके साथ निकाह करना हराम है। इसी तरह हजरात छठी किस्म ये है, और यानी छठा रिश्ता ये है बनातुल अख, भाई की बेटियां, यानी कि भतीजियां, भतीजियों से भी निकाह करना बिल्कुल हराम है, यानी कि ये बेटियों के दर्जे में आती हैं। कहा ये भी भतीजियां तीनों किस्मों की भाइयों के औलाद हैं, भाई भी तीन किस्म के होते हैं, एक तो सगे भाई, और एक तो जैसा कि कहा कि माँ की तरफ से भाई, और एक बाप की तरफ से भाई। इन तमाम के तमाम जो भाई हैं, इनके जो इनकी लड़कियां होंगी, ये तमाम के तमाम भतीजियां होंगी, इनसे निकाह करना हराम है। सातवां रिश्ता ये है बनातुल उख्त, बनातुल उख्त भांजी, बहन की बेटियां, बहन की बेटियां, ये भी हराम है। इसमें भी तीन किस्म की जो है बहनें हो जाती हैं, वो बहनें जो सगी बहन हो उनकी बेटियां, माँ की तरफ से बहनें हो उनकी बेटियां, बाप की तरफ से बहनें हो उनकी बेटियां, ये तमाम के तमाम भांजी के दर्जे में आ जाती हैं, इनसे निकाह करना हराम है। जी हाँ उन भांजियों की भी जो लड़कियां होंगी उनसे भी निकाह करना हराम है, जितना नीचे जाएंगे उनसे वो तमाम के तमाम हराम है। उसके बाद ये सात जो है खूनी रिश्ते थे, ये सात खूनी रिश्ते थे। उसके बाद एक और बात ये भी है कि औरत है और उसकी फूफी, यानी कि कोई आदमी इस तरह से निकाह कर रहा है कि उसकी बीवी है और बीवी के साथ साथ उस बीवी की जो फूफी होती है उसको भी निकाह कर रहा है, तो ये हराम है। फूफी को अपनी औरत की फूफी को अपने निकाह में जमा करना ये हराम है। इसी तरह से खाला को भी अपने निकाह में जमा करना हराम है, यानी कि बीवी थी, बीवी की खाला थी, उसको भी खाला को भी निकाह में एक वक्त यानी एक ही टाइम पे रखना ये हराम है। इसी तरह औरत की जो भतीजी है उसको भी अपने निकाह में रखना हराम है। इसी तरह औरत की जो भांजी है उसको भी अपने निकाह में रखना हराम है।
ये तमाम के तमाम खूनी रिश्ते थे। अब आइए रिजाई रिश्ते। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है हदीस के अंदर कि जिस तरह से खूनी रिश्ते साबित होते हैं ठीक उसी तरह से रिजाई रिश्ते भी साबित होते हैं। खून की वजह से जो रिश्ते हमने अभी रिश्तों की लिस्ट पढ़ी, तमाम के तमाम वही सेम रिश्ते अगर रिजात की वजह से हो रही है तो ये भी इसके अंदर हराम है। मिसाल के तौर पर किसी औरत ने किसी बच्चे को दूध पिला दिए बचपन में, दो साल के अंदर, जैसा कि हमने इससे पहले पढ़ा है कि रिजात कब साबित होगी, दो साल के अंदर अगर किसी औरत ने किसी बच्चे को दूध पिलाई तो ये बच्चा उस औरत के लिए बेटा के तौर पर हो गया निकाह। इसी तरह पर्दा वगैरह का जो हुक्म है ये तमाम के तमाम, तो ये बच्चा उस औरत की जो लड़कियां होंगी उनसे निकाह करना हराम है। इसी तरह इस बच्चे का रिश्ता ठीक इसी तरह चलता रहेगा जिस तरह के हमने खूनी रिश्ते में सुना। मुकम्मल सात रिश्ते इसके अंदर भी है, सेम कोई फर्क नहीं है। उसके बाद आइए ससुराली रिश्ता। आदमी जब निकाह करता है तो उसके ससुर के खानदान की कौन औरतें हैं जिनसे निकाह करना हमारे लिए हराम है। सबसे पहले कहा अल्लाह ताला ने सास, जी हां उम्मुज़्ज़ौजा, अरबी में कहते हैं उम्मुज़्ज़ौजा सास, ये है। लेकिन सास के साथ ये भी आ गया कि सास की जो मां है, सास की मां वो भी हराम है, यानी कि बीवी की नानी। इसी तरह से बीवी की जो दादी होती है वो भी हराम है, एक ही कैटेगरी में आ जाती हैं। जी हाँ, ये पहला रिश्ता था। उसके बाद दूसरा है रबाइब। रबाइब किसको कहा जाता है कि आदमी निकाह कर रहा है किसी औरत से, उस औरत के पास पहले लड़कियां थी किसी और मर्द से, तो ये रबाइब कहा जाता है। रबाइब यानी कि अपनी बीवी के पास कुछ ऐसी लड़कियां हो, ऐसी बेटियां हो जो ऑलरेडी उसके निकाह से पहले थी, तो ये रबाइब है, तो इनसे भी निकाह करना हराम है। ये दूसरा था। तीसरा ये है बहू, यानी कि जैसा कि हम जानते हैं कि बेटों की बीवियां, इसी तरह से बहुओं के दर्जे में वो तमाम की तमाम औरतें भी आ जाती हैं जो पोतों और जो है नवासियों की भी जो है बीवियां होती हैं। ये तमाम के तमाम बहू के दर्जे में आ जाती हैं, इनसे भी निकाह करना मर्द के लिए हराम है। ये तीसरा रिश्ता था। अब आइए चौथी बात। अल्लाह ताला ने ये फरमाई कि दो सगी बहनों को जमा करना, दो सगी बहनों को एक वक्त अपने निकाह में जमा करना ये हराम है। लेकिन हाँ, उन दो अगर किसी का इंतकाल हो गया, इंतकाल के बाद उसकी सगी बहन से आदमी निकाह कर रहा है, ये जायज़ है। जैसा कि हम जानते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु से दो दो बेटियों का निकाह करार किया था। पहली जब बेटी का इंतकाल हो गया फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी बेटी का निकाह किया था। तो इससे पता चला कि एक वक्त दो बहनों को अपने साथ रखना अपने निकाह में ये हराम है। उसके बाद अल्लाह ताला ने इस आयत के आखिर में कहा कि इन रिश्ते नातों के अलावा तुम दूसरी औरतों से निकाह कर सकते हो। और चार शराइत का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र किया है, अगर चार शर्तें हों तो दूसरी औरतों से तुम निकाह कर सकते हो। वो शर्तें क्या हैं? सबसे पहले कहा कि ईजाब व कबूल होना चाहिए, दोनों की तरफ से राजी होनी चाहिए, दोनों राजी हैं, ईजाब व कबूल हो गया, इसने कबूल किया तो उसने उसको उसका जवाब दिया, ईजाब व कबूल हम सब जानते हैं, ये पहली शर्त है। दूसरी शर्त यह है कि महर मुतय्यन हो, महर की अदायगी हो, दूसरी शर्त है। तीसरी शर्त यह है कि शादी इस नीयत से हो कि जिंदगी गुजर बसर करेंगे, ऐसा नहीं कि थोड़े दिनों के लिए शादी करें फिर तलाक दे दें छोड़ दें, ये तो आईन मुता है। मुता हम जानते हैं निकाह मुता किसको कहते हैं, वो तो शियों के पास है। जैसा कि हम जानते हैं कि आदमी किसी औरत से निकाह करता है चंद महीनों के लिए, चंद दिनों के लिए, चंद सालों के लिए एग्रीमेंट कर लेता है, उसके बाद उसको कुछ मुआवजा दे देता है और छोड़ देता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको हराम करार दिया है। तो निकाह होना चाहिए जिंदगी गुजर बसर करने के लिए, लुत्फ अंदोज होने के लिए नहीं। उसके बाद चौथी जो शर्त है कहा कि छुप छुपा कर निकाह नहीं होना चाहिए, छुपा कर नहीं होना चाहिए,
इसलिए कि गवाह होना जरूरी है। जब गवाह हो जाए, गवाह अगर पेश किया जाएगा तो निकाह छुपा हुआ नहीं रहेगा। तो ये चार शर्तें हैं। सबसे पहले तो अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया कि हराम रिश्ते क्या क्या हैं। उसके बाद कहा अल्लाह ताला ने इनके अलावा जितनी भी औरतें हैं उन तमाम से तुम निकाह कर सकते हो, लेकिन साथ ही साथ ये चार बातों का तुम्हें याद ख्याल रखना चाहिए। बस यहीं पर हम आज का दर्स ख़त्म करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को सही इल्म अता करें और फिर उस पर अमल करने की भी तौफीक दे। आमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।